दोस्तों स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गाइस कि आप अपने फ़ोन में अपना फिंगर लॉक कैसे लगा सकते हैं। तो ये वीडियो में सिंपल स्टेप है, आपको उन्हें फॉलो करके आप अपने फ़ोन में अपना फिंगर लॉक लगा सकते हैं। तो गाइस वीडियो की जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने के लिए गाइस सबसे पहले हमें अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद गाइस आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है डॉक्यूमेंट्स एंड सिक्योरिटी, तो हमें उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस हम अपने फ़ोन में अपना फिंगरप्रिंट लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको फेस एंड फिंगर देखने को मिल जाता है। तो गाइस अभी हम अपने फ़ोन में अपने फिंगर लगाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें फिंगरप्रिंट पे क्लिक करना होगा और अपना ओल्ड पासवर्ड डाल देना जो आपने पहले से सेट कर रखा है। इसे डन करेंगे। डन करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है कंटिन्यू, तो हम इसे कंटिन्यू कर देते हैं। कंटिन्यू करने के बाद अपना आपको लेफ्ट से फिंगर लगाना है। तो अपना फिंगर इस तरीके से आपको लगाना है और रिमूव करना है, लगाना है और रिमूव करना है, जब तक कि गाइस हमारा पूरा फिंगर नहीं लगता, जब तक कि हमें ऐसे लगाना हो अपना फिंगर और रिमूव करना है। तो गाइस इसी तरीके से लगाते रहेंगे और रिमूव करते रहेंगे। तो गाइस देखिए हमारा जो फिंगर है वो पूरा लग चुका है और हमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है डन, तो हम इसे डन कर देते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको दो ऑप्शन और देखने को मिल जाते हैं। एक तो फिंगर बने जो जैसे कि आप अपने फ़ोन में अपना फिंगर यूज़ नहीं करना चाहते तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है आपका ऐड ए फिंगर। तो ऐड ए फिंगर से क्या होता है, जैसे कि आप अपने घर में किसी दूसरे व्यक्ति का अपने फ़ोन में अपना फिंगर लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से वो भी लगा सकते हैं। तो गाइस इस तरीके से आप अपने फ़ोन में अपना फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।